साथियों, आज दीदी अपनी सहेली के जन्मदिन पार्टी में गई होती हैं। तभी दीदी की सहेली बोलते हैं, देख शशि वाला, तुम्हारे तो इतनी औकात नहीं है ऐसा झूमर खरीदने की। साथियों, दीदी बोलते हैं, हमारे घर तुम्हारे से अच्छे अच्छे झूमर हैं। साथियों, दीदी झूठ बोलकर अपने घर आ जाते हैं। तभी अपनी बड़ी दीदी से बोलते हैं, अरे आकांक्षी दीदी जी, मेरी सहेली ने मेरी बहुत बेइज्जती कर दी, सभी मेहमानों के सामने बोल रही थी, तुम्हारी तो ऐसा झूमर खरीदने की औकात नहीं है। साथियों, दीदी की बड़ी दीदी बोलते हैं, ऐसे ही बात है तो हम तुम्हारी सहेली के झूमर से 100 जगह बढ़िया झूमर बनाएंगे। साथियों, बड़ी दीदी झूमर बनाने में लग जाती है। साथियों, अब देखना ये है, दीदी की सहेली का घमंड चकनाचूर होता है। नहीं, मगर उसे देखने से पहले रुक जा बालक, मैं तुझे शराब देती हूँ। आज रात 12 बजे तेरी माँ मर जाएगी। अपनी माँ को बचाना चाहता है तो इस लड़की की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी लिख दे। साथियों, लास्ट में दीदी की बड़ी दीदी ने कितना बढ़िया झूमर बना दिया बोतलों की मदद से।